महान साइंटिस्ट ने की सुसाइड। रूडोल्फ डीजल ने डीजल इंजन बनाया था जो आज भी ट्रक बस से लेकर फैक्ट्री तक में काम आता है। लेकिन सोचो, उस महान वैज्ञानिक ने 1913 में खुदकुशी कर ली। असल में रूडोल्फ डीजल का सपना था कि उनका इंजन किसान और आम आदमी की मदद करे। वो चाहते थे ये पीनट ऑयल जैसे सस्ते ईंधनों से चले, लेकिन बड़े उद्योगपतियों और तेल कंपनियों ने उनके विचारों को नजरअंदाज कर दिया और पेट्रोल डीजल माफिया हावी हो गया। डीजल को लगा कि उनकी मेहनत बेकार गई। दुख, कर्ज और मानसिक तनाव ने उन्हें तोड़ दिया। कितनी दुखद बात है ना।